अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स और अजीज तिब्बाई कराम। आज मैं जो नुस्खा पेश कर रहा हूँ इसका नाम है कुश्ता अनवार। ये पेश किया है हकीम सैयद अली नवाज गिलानी साहब ने, जो कि बहुत सीनियर तबीब हैं, माशाल्लाह बुजुर्ग हैं, सैयद बादशाह हैं और हमारी यूनिफिकेशन तिबी फाउंडेशन में वाइस चेयरमैन हैं मुल्तान डिवीज़न के। आपका तल्लक तहसील कबीर वाला ज़िला खानेवाल से है और माशाल्लाह बहुत ही अच्छा और उम्दा नुस्खा अपना उन्होंने भेजा सीने का राज। नुस्खा है कुश्ता अनवार। बराए बुखार, हमा किस्म, मलेरिया, टाइफाइड वगैरह और खांसी पर भी काम करता है और जिस्मानी दर्दों को भी ये ख़त्म करता है। तो इसका तरीकाकार ये है कि गाउदंती लें आप आधा किलो और उसकी ये एक ही डली हो, उसको छोटा शहद उसके ऊपर लत पत करें, इन चारों तरफ उसको छोटा शहद लगा दें और उसके बाद अजवाइन देसी अजवाइन लेकर उसको आपने थोड़ा थोड़ा पीस लें और ये होनी चाहिए आधा किलो। उसके दरमियान में इसको रख कर यानी कि शहद लगाने के बाद उसके ऊपर नीचे अजवाइन रखें। पहले कपड़ा बिछाएं, कपड़े के ऊपर अजवाइन बिछाएं, अजवाइन के ऊपर डली रखें, डली के ऊपर फिर अजवाइन रखें और फिर ऊपर से कपड़ा लपेट दें ताकि उस डली के चारों तरफ अजवाइन भी आप मौजूद हो, देसी अजवाइन। तो उसके बाद कपड़ा लपेट कर मट्टी से गिल हिकमत करें और कोयलों की तेज आंच 5 किलो कोयलों की तेज आंच के दरमियान रखें और जब कोयलों की आंच ठंडी हो जाए तो इसको सर्द करके इसका गिल हिकमत खोलें और कुश्ता उसको निकाल के खल करें खूब। जब ये मुकम्मल इसकी रगड़ाई हो जाए तो ये दवाई आपकी तैयार है। इसकी मिकदार खुराक है 2 से 3 रत्ती, दिन में 3 बार हमरा पानी मुजर्रब है। तो ये नुस्खा था जनाब हकीम सैयद अली नवाज गिलानी साहब का। मैं उनका थोड़ा सा तारफ़ भी करवा दूँ कि आप माशाल्लाह साहिब इल्म हैं, 2 किताबों के मुसन्नफ़ हैं। ये 2 किताबें जो हैं हकीम सैयद अली नवाज गिलानी साहब ने तहरीर की हैं, जो उन्होंने मुझे मुल्तान वर्कशॉप में तोहफ़तन पेश की थी। माशाल्लाह बहुत ही नायाब किताबें हैं और ये सैयद अली गिलानी साहब का जवानी की तस्वीर है, इसको फोकस कीजिए। तो ये नुस्खा ज़रूर आप बना के अपने मतलब में रखें और बुखार, खांसी, जिस्मानी दर्दों पे ये बेहतरीन किस्म का पेन किलर भी है और दर्द और बुखार पे फौरी काम करता है। किसी पैराडोल की, पैरास्टामोल की ज़रूरत नहीं है क्योंकि उनकी दवाइयों के, अंग्रेज़ी दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट होते हैं। ये देसी आपकी पैराडोल का काम करेगी और फौरी अफाका असर होगा। तो नुस्खा बनाएं और हकीम सैयद अली नवाज गिलानी साहब को अपनी दुआओं में याद रखें। इसके साथ ही इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।